दोस्तों आपने दुनिया में बहुत बड़ी बड़ी वॉशिंग मशीन देख ली होगी, बहुत बड़ी बड़ी। लेकिन आप ये जो वॉशिंग मशीन देख रहे हो ना, दुनिया की सबसे छोटी वॉशिंग मशीन है जो ये भाई बना रहा है। ये देख लो, इसको बना रहा है, इसके अंदर पानी भी डाल रहा है और कपड़े भी डाल रहा है और उसको वो धो भी रही है। ये देख लो कितना बढ़िया तरीका है गाइज। और गाइज ये जो वॉशिंग मशीन बनाई गई है ना, ये दुनिया की सबसे छोटी मशीन है और इसका गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी गाइज नाम दर्ज हो चुका है। इतनी छोटी वॉशिंग मशीन बनाई है भाई ने और कितनी ज़्यादा मेहनत की है। ये देख लो, कपड़े धो भी रही है, सुखा भी रही है, सब कुछ कर रही है, बिल्कुल अच्छी तरह धो रहे हैं कपड़े इसमें। एक बार वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट करके जरूर बताना।